गाइस हम बताएंगे आपको ऑटोमेटिक स्लैरियो, आधी मैनुअल आधी ऑटोमेटिक। इसकी करी है हमने कल स्पेट रिपेयर, चेंज करी है, नवा पार्ट डाला है हमने इसमें। इसमें प्रॉब्लम आ रही थी धड़कने की, ओवर रेस हो रही थी। ये केसरी इंजन ऑटोमेटिक, ये है ट्रांसमिशन छोटा गियर, एक क्लच की तार। इसकी पूरी फिटिंग बताते हैं हम गाड़ी की। देखो ये अंदर के बोल्ट है गेट के, और ये ट्रांसमिशन लगता है यहाँ पर, अपना छोटा ट्रांसमिशन लगेगा यहाँ पर ऑटोमेटिक स्लैरियो का। नहीं यहीं से गेट सेलेक्टर है, ये लीवर है, गेयर लीवर बड़ा। जब अपनी तार फिट होगी, जब अपनी तार फिट होगी ऑटोमेटिक की, ये गेट सेलेक्टर है। एक तरह का आधा मैनुअल और आधा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है। स्लैरियो पेट्रोल ऑटोमेटिक। MGP की क्लच प्लेट, साहिल आगे बाद बयान से सामान ना मांग ली मार से कुछ भी। MGP की क्लच प्लेट पाई है हमने इसमें। ये आती है इसके अंदर लुक फिट दे दे।